बिल्कुल हीरो की तरह तैयार हो गया है मेरा भाई। और अब उमर साहब पेट भर के खाना खाएंगे, फिर आप यहाँ पर हो या नहीं हो, समझ गए ना? अरे क्या हो गया, मुंह क्यों बना लिया इस बात से कि मैं यहाँ से चली जाऊंगी? मैं आपको छोड़ के कहीं भी नहीं जा रही हूँ। आप वादा करें। बिल्कुल वादा। फिर आप गई क्यों थी? तुम जैसा एक चोर आया और मुझसे मेरी जिंदगी चुरा कर ले गया। मेरी बीवी, मेरा बेटा, सब कुछ ले गया वो। मुझ पर तरस खाने की तुम्हारे पास क्या वजह है? लेवेंडर मेरा हाथ। तुम में और उस कातिल में क्या फर्क है जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद की? क्या तुम बेहतर हो? नहीं हो। जमीर की चालें चलना बंद करो मेरे सामने। तुम्हारे पास जमीर है ही नहीं। तुम जैसे चोरों के पास जमीर होता ही नहीं। बाहर निकलो यहां से, जाओ। मैं कहीं भी नहीं गई थी मेरी जान, बस थोड़ा सा काम था वो करके वापस आ गई। अच्छा, तो जब मैं यहाँ नहीं थी तो आपने खाना क्यों नहीं खाया बेटा, बताओ? क्या यहाँ पर कोई आपको परेशान कर रहा है? उमर, मुझे बिल्कुल सच बताना प्लीज। ये पर्स उठाओ अपना। आओ चलें अंदर। नहीं हनी, तुम अंदर जाओ, मैं थोड़ी देर ताज़ा हवा में रहूंगी। क्या मैं तुम्हारे साथ चलूं? नहीं नहीं नहीं, तुम जाओ। हुरिया, तुम्हारी खामोशी मुझे डरा रही है। देखो बहादुर, जब गुस्से में होती हूँ मैं तब भी तुम्हें डर लग रहा होता है। अब पुरसुकून हो गई हूँ फिर भी डर रहे हो। अरे मुझे सिर्फ फ्रेश एयर लेनी है, तुम जाओ। हाँ ठीक है। हाँ बाकी जान, जब मैं यहाँ नहीं थी तो किसी ने कुछ कहा था क्या आपसे? मेरी तरफ देखो, तुम्हारी बहन कभी ठीक नहीं होगी। तुम्हें मुझ पे यकीन नहीं? अच्छा, तो यकीन नहीं मुझ पर? अब देखना, तुम्हारी बहन हमेशा ऐसे ही बीमार रहेगी। तुम फिर से बाहर आ गए? लगता है तुम्हें समझ नहीं आती बात। कहा था ना बाहर मत आना, फिर आ गए तुम। जल्दी से अपने कमरे में जाओ। बात सुनो मेरी, तुम अगर तुमने अपना मुंह किसी के भी सामने खोला तो अपनी आपा को कभी नहीं देख पाओगे। सुन लो ये मेरी बात, तुम समझे? उमर, मेरी तरफ देखो, तुम किसी को नहीं बताओगे कि बुरा सलूक किया मैंने। बस ऐसे ही अच्छे बच्चे बनकर लेटे रहो तुम। बेटा कोई भी बात हो तो आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है? चाहे कोई भी बात हो आप अपनी आपा से शेयर कर सकते हैं, समझ गए आप? चलो आ जाओ, अब कपड़े पहनते हैं। दूसरा पाँव भी। उम्मीद है कि तुम्हारा नंबर अब भी वही होगा। बेल तो जा रही है। हेलो, कौन बोल रहा है? हुरिया बात कर रही हूँ। हुरिया, मैं था उंगलू। कुछ याद आया आपको? हेलो, आपने कॉल क्यों की? मुझे तुमसे अर्जेंट बात करनी है। मैंने तुमसे क्या कहा था कि हम एक दूसरे को भूल जाएंगे? मुझे तुम्हारी अशद जरूरत है। ठीक है, तुम फोन रखो, मैं तुम्हें 1 घंटे में कॉल करता हूँ।
क्या? कुछ भी तो नहीं। हाँ, अगर अपने भाई के साथ खेल लिया है तो वो सामने बर्तन रखे हैं, उन्हें धो दो। क्या तुम प्लीज जाकर दरवाजा खोल सकती हो? मेरे हाथ गंदे हैं। उफ, मेरा पाँव मुड़ गया। मैं कैसे खोल सकती हूँ दरवाजा? ठीक है, मैं खुद जाकर देखती हूँ। बहुत दर्द है। दरवाजा तो तुम ही खोलोगी, इतने से काम करती है, पता नहीं क्या समझती है खुद को। एस्ली, कहाँ हो तुम? जल्दी आओ। एक तो इनकी फरमाइशें नहीं खत्म होती। आ रही हूँ मिसेस उल्विया मैं। उफ। खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया। तुम्हारी नई नौकरानी है ये? हाँ, ये कुछ दिन पहले ही यहाँ पर आई है। गुड लक। शुक्रिया। खुश आमदीद मिस मेलिस। बहुत शुक्रिया तुम्हारा। कैसी हो? हमें नहीं मालूम था कि आप आएंगी, वरना हमने तैयारी की होती। मिस्टर लेविन ने भी नहीं बताया। इसकी कोई गलती नहीं, मैंने सरप्राइज दिया है। आपने मिसेस उल्विया के बारे में तो सुना होगा। नहीं तो क्यों, क्या हुआ है उनको? खुदा का शुक्र है अब वो ठीक है, मैं बताता हूँ। आप ये बताएं, इसे कहाँ रखूं? ऊपर कॉरिडोर में रखें। जब मिस मेलिस का कमरा तैयार हो जाएगा तो मैं ले जाऊंगी। तकिया ठीक है या मैं इसे और ऊपर कर दूं? ठीक है बेटी, बहुत शुक्रिया तुम्हारा। ये अचानक आपको क्या हो गया उल्विया आंटी? मेरी बेटी, तुम्हें देख के बहुत खुशी हुई। बहुत शुक्रिया। मैं आपको सरप्राइज देना चाहती थी लेकिन आपने मुझे सरप्राइज कर दिया। अब आप ठीक है ना? हाँ हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम बताओ, तुम कैसी हो और कब आई तुम यहाँ? तकरीबन 5 या 6 घंटे पहले। मैं पहले होल्डिंग चली गई थी। मेरी जान, यकीन करो मैं तुम्हें बहुत याद कर रही थी। मैंने भी आपको बहुत याद किया। उमर कैसा है एस्ली? क्या उसने कुछ खाया है? अब बहुत बेहतर है वो, और उसने खाना भी खा लिया। और मरियम पूरा दिन उसी के साथ थी, उसने और कुछ नहीं किया आज। ठीक है, उसका ख्याल रखने की बहुत जरूरत है। आप लोग बातें कीजिए, मैं अपने रूम में जा रहा हूँ। ठीक है मेरी जान। लेवेंट के वापस आने पर मैं बहुत खुश हूँ। वो जिंदगी की तरफ लौट आया। लेवेंट वापस आ गया, इसलिए मैं भी खुश हूँ। कंपनी भी ज्वाइन कर ली है उसने। मुझे लगता है आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। अब आप उसकी फिक्र बिल्कुल छोड़ दें। नहीं बेटी, ऐसी बात नहीं है। लेवेंट को अभी मजीद वक्त दरकार है और जिंदगी की तरफ दोबारा लौटना है। मैं अब यहाँ आ गई हूँ आंटी। मैं उसे दोबारा जिंदगी की तरफ लेकर आऊंगी, आप फिक्र ना करें। ऐसे ही मुस्कुराती रहें। थैंक यू बेटी, बहुत शुक्रिया। लगता है तुमने यहाँ रहने का फैसला कर लिया है। इसका मतलब ये कि हम तुम्हारे इस्तीफे को नजरअंदाज कर दें। मैं जानती हूँ कि मेरे इस फैसले से आप खुश नहीं। मैं खुद भी अपनी खुशी से यहाँ नहीं रुकी हूँ। हर एक दिन आपकी इल्जाम तराशी बर्दाश्त करना मेरे लिए भी बिल्कुल आसान नहीं था। आप मुझे चोर समझते हैं, जो दिल में आता है वो बातें सुनाते हैं। मगर मैं हर चीज़ उमर के लिए बर्दाश्त करूंगी और कोशिश करूंगी कि आपको नजर नहीं आऊं। यानी उमर के लिए मैं यहीं पर रहूंगी।